ये हवा निकाली डालने के नुकसान दिखाएंगे अभी। ये मशीन पर लगाया ये डबल जो लोग हथौड़े से उतारते हैं उससे रिम खराब हो जाती है। और कभी भी किसी भाई को अगर अपना टायर या चेंज करवाना हो तो वो मशीन से ही करवाए। हथौड़े और चैनी से जो उतारेंगे वो उससे खराब हो जाती है। ये देखिए आप कैसे दबाए यार, कोई नुकसान नहीं होगा, कोई कुछ नहीं होगा। ये निकाल लिया ट्यूब। देखो भाई ट्यूब डालने का नुकसान ये ट्यूब डालने से यही होता है, जंग लगती है रिम में। खराब हो रही है।